मैं जा रहा हूँ चांदनी मोबाइल मार्केट। मुझे अपना एक केस चेंज करवाना है और एक टाइप सी एडेप्टर लेना है फॉर माइक्रोफोन। श्योर परमानेंट ब्लॉग कभी कभी। लेट्स गो। मेरा नाम तो वैसे असद राज है यूट्यूब की दुनिया में, मगर हैदराबाद के अंदर जो है वो मिट्टी का राज चलता है। ये कॉम एक दफ़ा के इस्तेमाल में पूरा ब्लैक हो जाता है और रोज़ाना इसको धोना पड़ता है, क्योंकि हैदराबाद जो है मुझे लगता है आने वाले 100 साल बाद शुमार होगा कि यहाँ पर लोग रहा करते थे, मगर यहाँ पर जो है 100 साल बाद मिट्टी के टीले होंगे बड़े बड़े। मैं सही कह रहा हूँ? मेरी बात की भी तस्लीम हो गई है। मुझे करवाना था ये वाला केस चेंज, ब्लैक कलर में लेना। मैंने एक और लिया हुआ ये, मैंने सोचा ब्लैक ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पर हो रहा है रश, हम थोड़ा टाइम लैप्स बना लेते हैं। ये नोट 8 का ये वाला कवर है ना आपके पास? हाँ नोट 8, इसका ब्लैक कलर निकालो। यहीं से लिया, इसी को चेंज करवाना है। एक सीन तो हो गया है, ये मिशन फेल्ड हो गया। ब्लैक कलर चाहिए था मगर अब नहीं है वो। अब देखते हैं टाइप सी एडेप्टर मिलता है कि नहीं। ये रोड है कि पार्किंग एरिया, इस बात का फैसला आप खुद कीजिए। और वो सामने भी रोड है कि पार्किंग एरिया। टाइप सी एडेप्टर है, टाइप सी एडेप्टर 3.5 mm। आईफोन के लिए चाहिए ना टाइप सी वाला एडाप्टर, टाइप सी वाला मांग रहा हूँ ना आप, वो चाहिए। एडाप्टर पड़ा है ना सर 3.5 mm हैंड फ्री वाला होता है। अच्छा वो नहीं है, वो नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? और तबीयत वगैरह ठीक है आपकी? मेरे लिए सुस्ती को दूर करने में ब्लॉगिंग से बेहतर कुछ भी नहीं है। अभी मेरा ब्लॉग का कोई मूड नहीं था, लेकिन मैंने सोचा जब बाहर जा ही रहा हूँ तो क्यों ना इसको रिकॉर्ड कर लिया जाए। ये वाली मार्केट गर्मियों में अल्लाह माफ़ करे दुनिया के अंदर जहन्नुम जैसी है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? टाइप सी एडेप्टर चाहिए मुझे 3.5 mm। क्या प्राइस है इसके? ये 400 तो ज़्यादा नहीं है प्राइस? सर कोई भी पड़ेगा 100 रुपये की पड़ेगा, लेकिन क्वालिटी हल्के वाला होगा आपके पास? दिखाइएगा। ये 400 रुपये बताया ना? तो ये कितने का काम करेगा ये? चेक कर लें तो खराब भी निकलता है। हैंड फ्री है आपके पास? मुझे चेक करा दें। आई विल बी राइट बैक आफ्टर टेस्टिंग दिस। ये मिशन भी यहाँ पर फेल रहा। इनके बकौल ये दे रहे हैं मुझे हाईएस्ट चीज़, और मुझे हाईएस्ट चाहिए नहीं, क्योंकि 3.5 mm का जैक जो है वो मेरा मोबाइल सपोर्ट करता है।
मुझे वक्ती तौर के इस्तेमाल के लिए चाहिए था, अभी तक तो मुझे वो मिला नहीं। अभी मैं जा रहा हूँ मज़ीद आगे। एक तो लोग मुझे देखने के चक्कर में ट्रैफिक रुकवा देंगे। मेरा क्या है, मैं भी एक इंसान हूँ, मेरे हाथ में गिम्बल है, मैं कोई दूसरी मखलूक नहीं हूँ, लेकिन लोगों का देखना ऐसा होता है कि पता नहीं मैं कहाँ से आया हूँ। अभी थोड़ी देर के नीचे क्या घूमना और ये पसीना देख लिया। और फुल गर्मियों के अंदर तो यहाँ का हाल ऐसा होता है कि बंदा जो जिंदा निकल गया वो निकल गया, वरना नहीं तो कोई नीचे बेहोश ही मिलेगा। लोगों के तासुरात चेक करें बस आप। ये होता है यहाँ का हाल। क्या ये पार्किंग है या रोड, इस बात का फैसला आप खुद करें। टाइप सी कनेक्टर, दिखाइएगा। घर जाके चेक करूंगा कोई क्लिप रह ना गया हो। मैं समझ रहा हूँ कि रिकॉर्डिंग हो रही है, और रिकॉर्डिंग नहीं हुई तो दिल का दौरा। वैसे व्लॉग करने का फ़ायदा ये है कि तवज्जो जो है ना दुकानदार की भी आपकी तरफ हो जाती है, तो ज़्यादा आवाज़ देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाता है। एक डर है यहाँ पर, बस कोई ये ना पूछ ले मुझसे कि आप टिकटॉक तो नहीं बना रहे। हर जगह यही चल रहा है। 450, 400, 300 ये मुझे इसके प्राइस अभी तक मिल चुके हैं। आ जाओ, अच्छी तरह देख लो। सर ये लीजिएगा, आपकी शिफ्टिंग हो गई यहाँ पर, वहाँ से छोड़ दिया। अब लग रहा है जिस भाई ने 300 रुपये का रेट दिया था उसी से ये सामान मुझे लेना पड़ेगा दोबारा, उसी अंडरग्राउंड में जाकर जहाँ पर गर्मी इंतहा की होती है। थोड़ी बहुत खुआरी सही, लेकिन रेट टच करने से पता चल जाता है कौन सा बंदा आपको सही कीमत में देगा। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मार्केट इसकी प्राइस क्या बताती है। सर ये खोलेंगे थोड़ा, ये इसी के नीचे से जाएं। अच्छा फंस गई है क्या आपकी रस्सी? चले भाई, बॉर्डर खुल गया है। इसमें गुंजाइश क्या होगी? कुछ भी नहीं, कुछ तो होगी। पाकिस्तानी है यार, बार्गेनिंग करने का मौका तो दो हमें। ये चेक कराएंगे, हैंड फ्री वगैरह है आपके पास? इसमें माइक्रोफोन कनेक्ट हो जाएगा? इसकी तो वारंटी नहीं। नहीं माइक, मुझे माइक चलाना है असल में इसमें। माइक पॉइंट हो कंफर्म नहीं है तो अभी चेक नहीं किया हमने। अगर मेरे पास चल जाए तो ठीक है, अगर ना चले तो आपको चेक करा कर वापस दे सकता हूँ। कब तक? कल। ना, कल क्या दिन है? कल जुमेरात। कल जुमेरात है ना, मार्केट खुली है नहीं। तो कल ही आपको मैं, जैसे इसकी हालत है ये आप चेक कर लें। हैंड फ्री ज़रूर चेक करा दें यहाँ पे, ताकि ये पता चल जाए कि वर्क कर रहा है नहीं वर्क कर रहा है नहीं कर रहा। 300 रुपये का ये डन हो गया हमारा, कोई बार्गेनिंग नहीं है सर। हालत देखें। वैसे
वैसे पब्लिकली व्लॉग करने में मुझे भी बड़ा मज़ा आ रहा है। लोगों के जो रिएक्शंस है ना वो बड़े ज़बरदस्त आ रहे हैं, लेकिन वो बिहाइंड द सीन है। मेरे साथ दूसरा कैमरा नहीं है, वरना वो दिखाता ना ज़्यादा मज़े का वो लगता। ओके सर, अल्लाह हाफिज़। यहाँ तो रश बहुत होगा, जहाँ से आए थे हम उसी रोड से वापस चलते हैं। My biggest dreams to see you, seeing you be my wish, but no one is like you. I wish to see you, seeing you be my wish, but no one is like you. एक काम हुआ और एक काम रह गया, मगर अच्छी बात यह है कि हमारा व्लॉग बन गया है। सो विल मीट यू इन द नेक्स्ट वन। टेक केयर, सी यू सून, स्टे ट्यून्ड। I dream of freedom, I dream of peace of mind, I dream of love, supernatural love, and everything I have makes me long for more, and the more that I have, the more I long for more, so this makes me। वैसे व्लॉग बनाने से जो है ना वो सुस्ती मेरी तकरीबन उतर गई है।